रात में लगातार खांसी आना गंभीर हेल्थ प्रॉब्लम है। और रात में जब खांसी आती है तो वो सूखी होती है, उसमें स्पुटम नहीं होता। आप रात भर सो नहीं पाते, सुबह आप कमज़ोरी फील करते हैं, चिड़चिड़ाहटपन या तो बुखार जैसा फील करते हैं। ये वैसे श्वसन तंत्र के कारण या श्वसन की बीमारियों के कारण जैसे कि ब्रोंकाइटिस, अस्थमा, सीओपीडी या एलर्जी के कारण होता है। लेकिन दोस्तों, जब आप रात में बहुत अधिक खाना खा लेते हैं तो उसकी वजह से भी एसिडिटी या जीआरडी के कारण होता है या एलर्जी के कारण होता है। लेकिन कुछ और भी यौगिक हैं जैसे धूल, मोल्ड, मैट्रेस, माइल्स इत्यादि, इनके कारण होता है। इसका आप इलाज ले सकते हैं। सोने से पहले गर्म पानी में नमक डालकर गार्गिल कर लें और शहद के साथ नींबू का इस्तेमाल करें। आपकी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी और रात में आप पूरी तरह से सो पाएंगे।